ये वेख लो किसी ने मने ही नहीं बिलावल भुट्टो की गल। वो कहता सी ना, जब बारिश आता है तो पानी आता है। सबसे ज़्यादा मजाक मियांवाली वालों ने उड़ाया था। अब भुगतो, बारिश आता है तो पानी आता है। अब देखो घरों में बढ़ गया पानी। अल्लाह माफ़ करे। खुसरे की बद दुआ तो बचना चाहिए, कम से कम खुसरे नूं तो बद दुआ ना दी करो। हुण देखो मियांवाली वाले हो, अल्लाह माफ़ करे। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, घर डूब गए ने, कोई चीज़ नहीं बची। अल्लाह माफ़ करे। ये दरिया रावी का हाल वेख लो, सारे मज्झां गावां सारियां पानी दे विच बह गई ने। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ़ करे। तौबा दी जाए, तौबा दी जाए, अस्तगफिरुल्लाह। मुसलमानों अपने गुनाहों की माफ़ी मंग लो, तो फिर जाके किथे अल्लाह पाक रहम करसी। ये सारा कसूर हुक्मराना का भी नहीं, खुद भी इंसान बन जाओ तो दूसरे ने भी बसन देवा। तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। ये देख लो मोटरसाइकिल भी बह गई ने पानी में। तौबा, कभी इस तरह की बारिश हुई सी पहले? नहीं जी, हुक्मरान खराब ने तो तुसी केड़े ठीक हो? जो असी आप गलत हैं तो हुक्मरान भी गलत होंगे ना। जो खुद ठीक हो तो हुक्मरान भी ठीक हो सन। तौबा अस्तगफिरुल्लाह।